नमस्कार दोस्तों, हम आपके लिए एक ऐसा अद्भुत रामबाण नुस्खा लेकर आए हैं। अगर आप रात को खांसते खांसते छींकते छींकते जुकाम से परेशान हो गए हैं तो यह वीडियो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाली है। देखिए आपको क्या करना है। आपको लेना है एक पतीला, उसमें डालना है 1 गिलास गर्म पानी और उसको थोड़ा सा उबालना है। जैसे पहले तो आपको तेज आंच पे इसको गर्म करना है। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे इलायची। इलायची को हम तोड़कर इसके बीज निकालकर इसके अंदर डाल लेंगे, ताकि इसके अंदर जो भी ऑयल होता है वो सारा ऑयल तेल इस पानी के अंदर निकल जाए और इसके फायदे हैं वो कई गुना बढ़ जाएंगे। हम आपको ये ऐसा अद्भुत रामबाण तरीका बताएंगे आपको। आप रात में खांसते खांसते परेशान हो जाते हैं, नींद नहीं आती, ये एक उपाय करने के बाद आप पूरी रात ऐसे खराटे मार के सोएंगे जैसे आपने नींद की गोली ले रखी है। आपको किसी तरह की कोई तकलीफ नहीं होगी, ना खांसी आएगी, ना जुकाम से कोई परेशानी होगी। वीडियो को पूरा देखने के लिए बने रहें, बीच में स्किप ना करें। इसके बाद लेंगे हम काली मिर्च। काली मिर्च डाल दो, या अगर आपके पास पाउडर है काली मिर्च का तो आप इसके अंदर काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हो। काली मिर्च की तासीर गर्म होती है। इसके बाद लेना है हमें अदरक। अगर छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो इससे आधा टुकड़ा लेना, और अगर बड़े आदमी के लिए बना रहे हो तो 1 इंच का टुकड़ा लेके इसको कद्दूकस करके इसको या फिर छोटे छोटे पीसीज में काट के या कूट कर, मैंने इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर इसके अंदर हम डाल रहे हैं, जिससे इसका सारा कस निकल के इसके अंदर आ जाएगा। अदरक बहुत ही ज़रूरी है हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को मजबूत करने के लिए। और इसको हम धीरे धीरे आंच पे उबालते रहेंगे। इसके बाद लेंगे हम तुलसी के पत्ते। तुलसी के पत्ते हमारे शरीर के अंदर जितना भी कफ जमा हुआ है वो सारा का सारा बाहर निकाल देगा। और इसके साथ ही साथ तुलसी के पत्तों से हमारे पाचन क्रिया इतनी मजबूत हो जाएगी, बहुत ज़्यादा। और जिस आदमी को भूख नहीं लगती, तुलसी का सेवन करने से भूख बहुत अच्छी लगती है और जो भी खाया पिया है हमारा सारा पच जाता है। तो तुलसी बहुत ही एक अद्भुत औषधि है अपने अंदर। इसके बाद लेंगे हम लौंग। अगर आप गर्म एरिया में रह रहे हो तो 2 से 3 लौंग ले लो, और अगर पहाड़ी एरिया में या किसी ठंडे एरिया में रहते हो जहाँ ठंड थोड़ी ज़्यादा है, वहाँ आप 5 या 6 लौंग भी यूज कर सकते हो। लौंग इसके लिए बहुत ज़रूरी है। इसके बाद हम लेंगे अजवाइन। अजवाइन को कफनाशक कहा जाता है और इससे हमारा गला है वो बिल्कुल पूरी तरह से साफ हो जाएगा। ये सारी चीज़ें डालने के बाद हम इसको 5 से 6 मिनट के लिए उबालेंगे अच्छी तरह से, ताकि ये जो चीज़ें हमने डाली हैं इनका सारा कस इस पानी के अंदर निकल जाए। जो भी इनके अंदर तेल है, लौंग में भी तेल होता है, इलायची में भी तेल होता है, काली मिर्च में भी तेल होता है, अदरक का रस है, इन सब का कस इस पानी के अंदर आना चाहिए। थोड़ा सा लगता है आपको कि अभी इसके अंदर कस और बचा हुआ है तो 1-2 मिनट के लिए आप इसको
और भी गर्म कर सकते हैं। और इसको उबालने के बाद इसको हमें ठंडा करना है, हल्का ठंडा करना है। ये देखो उबल रहा है। जैसे ही ये उबल जाए इसके अंदर हमें एक चीज और ऐड करनी है जिससे इसके गुण और भी कई ज्यादा बढ़ जाएंगे। इसके अंदर ऐड करना हमें 1 चम्मच शहद। इससे इसका क्या टेस्ट भी बढ़ जाएगा। इसमें जो खट्टापन है वह थोड़ा बहुत ऐसा है वो भी नहीं लगेगा और ये फायदा भी बहुत ज्यादा करेगा। गले में सूजन है और कुछ है, इसके बहुत ज्यादा बेनिफिट है। ये लो जी, हमारा तैयार हो गया है ग्रीन टी। इसको आप लीजिए, गला बिल्कुल आपका तरोताजा फ्रेश हो जाएगा। कमेंट करके जरूर बताना वीडियो आपको कैसी लगी।